खइबे करबे, खीरा तो हम खइबे करबे सर्दी हो या खांसी। खीरा तो हम खइबे करबे सर्दी हो या खांसी। प्यार तो करबे करबे चाहे जेल हो या फांसी। मछली खाने का मन करता है कि मछली खाने का मन करता है लेकिन कांटों से डर लगता है, कि मछली खाने का मन करता है लेकिन कांटों से डर, प्यार करने का मन करता है लेकिन घर वालों से डर लगता है। आप सब घूमते होंगे पार्क और वाटर पार्क में, हम गांव से हम खेतों में घूमते हैं। प्लीज़ एक लाइक एक फॉलो करना भाई बहन।